गाइज, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो मेरे ब्लॉग में आपका स्वागत है। आज का ब्लॉग मैंने स्टार्ट कर लिया गाइज। आज के ब्लॉग में अभी एक एंड किया है और अभी स्टार्ट किया है। तो लंच टाइम मैंने खाना खाने गए हैं। तो आज के ब्लॉग में नया स्टार्ट करेंगे। तो अभी तो मैंने दिखा दिया, तो शाम को थोड़ा बनाएंगे, बाकी सुबह कल बनाएंगे। तो अभी तो मिट्टी डली है छत के ऊपर, तो अभी जो लेवल होगा उसके बाद ईंटें चलेगी और बीम वगैरह डलेंगे। तो आगे का काम पड़ा है बाकी, तो इसी ब्लॉग में दिखाऊँगा। और एक ब्लॉग एंड कर दिया, तो स्टार्ट करते हैं और आगे का कंटिन्यू करते हैं ब्लॉग। तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ये घर की यादें मैं आपको साथ शेयर कर रहा हूँ। तो चलो मिलते हैं आगे का, शाम को मनाएंगे तो मनाऊँगा। गाइस, आज फाइनली हमारे मंदिर की छत लग रही है और आप लोग देख रहे हो वीडियो। तभी मेरे को टाइम मिला है बोलने का, तभी मैं बोल रहा हूँ। उधर ही जा रहा हूँ। तो छत के ऊपर तो मैं नहीं चढ़ा, तो अभी तो मसाला डाल रहे हैं ना, लेटर डल रहा है। तो वो दूसरे दिन दिखाऊंगा, वो तैयारी करेंगे ना, दूसरे पानी डालने फिर चढ़ूँगा मैं। अभी तो ऊपर मिस्त्री का काम है ना, चढ़ने नहीं देते। और चढ़ने की सुविधा भी नहीं है, पौड़ी वगैरह छोटी है, इस कारण मैं चढ़ नहीं पाता। तो मैंने थोड़ा सा ऊपर का दिखाया वैसे, और मसाला जा रहा है वो भी दिखाया। तो उधर जा रहा हूँ मैं, मना रहा हूँ। फिर कल बोल के अच्छा से मनाएंगे। तो आज का दिन आज सूखने वाला है ना, कल सूखेगा। तो पानी भरा ट्राई करेंगे ना, फिर दिखाएंगे आप। अभी तो लेंटर आधा डला अभी। तो चलो अभी चाय पी के उसके बाद चलेंगे। चलो चलते हैं उधर।